A very pleasant morning to all the dear students of class 9. I hope you all are absolutely well and safe at home and are regular with your learning. So as we were doing the chapter number 7, triangles, and in the previous video I have discussed the properties of congruency of triangle, okay, and I have told you that what is the congruent triangle means, and we have discussed the side angle side property, angle side angle property, and your angle-angle side property, okay, to prove the congruency of two given triangles. And also I have told you about the congruent corresponding parts of congruent triangle, and you must take care that the naming of a triangle, when you write down the congruency, the naming of the congruency congruent triangles should be done accordingly the congruent equal parts that you are proving, okay. Now moving further, in this video I am discussing the theorem 7.2 given on the page number 121 of your notebook, of your book NCERT, okay, and theorem 7.3, which is very simple, and the converse of theorem 7.2, okay. So these are some more properties of triangle, and after this today we will discuss this, and in the next lecture, in the next video, we will discuss some other congruency criterias for this chapter. And also class 9, I must tell you that a topic that is your section inequalities in of triangles has been deleted from this chapter. It means that section, that complete section, and the exercise 7.4 is the deleted portion according to the new curriculum, okay. So moving toward the theorem 7.2, what it says, angle opposite to equal sides of an isosceles triangle are equal. So when you have an isosceles triangle, okay, isosceles triangle means you have two sides equal, AB is equals to AC. So you have isosceles triangle, it means the two sides are equal, okay. So there isn't there's a triangle, I have considered this triangle ABC, and you can see that AB is equals to AC. You have to prove that angles opposite to equal sides of an isosceles triangle are equal. So as these AB and AC are two equal side, and angle opposite to this equal side is this, and angle opposite to this equal side is this, and you have to prove that these angles are equal, okay. So the result, jaise vertically opposite angles ka aap result yaad rakhte hain, remember rakhte hain, and aapne dekha hai ki kitna important hai, har jagah use hota hai when two lines intersect. Likewise in isosceles triangle, whenever you have an isosceles triangle and the two sides are equal, then the angles opposite to that sides will be equal, means angle B will be equal to angle C. So you have to prove that angle B is equals to angle C. Very simple proof is construction kiya aapne, draw the bisector of angle A, ye aapka angle A hai, आपने इसका बाइसेक्टर ड्रॉ कर लिया. बाइसेक्टर मीन्स अ लाइन दैट विल डिवाइड दिस एंगल ए इनटू टू इक्वल पार्ट्स, ओके. इट मीन्स बी ए डी बिकम इक्वल टू सी ए डी. तो ये बाइसेक्टर आपने ड्रॉ किया है, ये कंस्ट्रक्शन है, विच मीट बी सी एट डी, ओके. इन अब आप क्या करेंगे, यू वॉन्ट टू प्रूव दिस एंगल बी इज इक्वल टू एंगल सी. तो आपके माइंड में क्या आएगा कि अगर मैं ये ट्राइंगल ए बी डी लूँ एंड ट्राइंगल ए सी डी लूँ, एंड मैं इन दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दूँ, देन आई विल प्रूव दैट एंगल बी इज इक्वल टू एंगल सी बाय द कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स सी पी सी टी क्राइटेरिया से. तो मैंने वही किया कंस्ट्रक्शन. नाउ इन ट्राइंगल बी ए डी, इन ट्राइंगल बी ए डी एंड सी ए डी, ओके, आई हैव AB is equals to AC given, angle BAD is equals to angle CAD by construction, ठीक है, क्योंकि मैंने bisector draw किया है, ठीक है, ये construction से हो गए, मतलब ये वाली side मिल रही है, ये वाला angle मिल गया. अब AD is equals to AD क्योंकि common है, तो ये side मिल गई. It means side angle side, और यहाँ पर भी side angle side. आपने two triangles की corresponding side, then corresponding angle, then corresponding side equal prove कर दी. So you will say that angle BAD is congruent to angle CAD, and here you can see that, see what you have, BA CA, ठीक है ना. मतलब आप इसकी नेमिंग ऐसे नहीं कर सकते, ये ध्यान रखना है क्लास 9, आपने पहले भी ये छोटी क्लासेस में सीखा है दैट आप इसको ट्राइंगल DAC नहीं लिख सकते,
ठीक है, उससे क्या हो जाएगा, कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट में बी ए कॉरस्पॉन्ड हो जाएगा डी ए के, मतलब बी ए डी ए के इक्वल है, लेकिन ऐसा तो नहीं है ना, बी ए आपका बी ए डी ए के तो इक्वल नहीं है ना, तो इसलिए ये नेमिंग इनकरेक्ट हो जाती है। इसीलिए मैं आपको बोलती हूँ कि जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट आपने इक्वल प्रूव किए हैं वही आप नेमिंग करेंगे, मतलब बी ए आपने सी ए के इक्वल है तो यहाँ सी ए ही लिखेंगे, ओके, दैट इज़ द नेमिंग ऑफ द कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल। सो ट्राइंगल बी ए डी बिकम कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल सी ए डी बाय साइड एंगल साइड रूल एंड इट इम्प्लाइज एंगल बी इज इक्वल्स टू एंगल सी बाय सी पी सी टी। सो वी हैव प्रूव्ड दैट इफ टू इक्वल साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल आर गिवेन देन द एंगल्स अपोजिट टू इक्वल साइड्स विल बी इक्वल। ओके, नाउ थ्योरम 7.3 विच सेज द साइड्स अपोजिट टू इक्वल एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल आर इक्वल। ओके, इट मीन्स आपके पास एंगल इक्वल गिवन है, आपको ये प्रूव करना है कि ए बी ए सी के इक्वल है, तो क्या हुआ, ये 7.2 थ्योरम का कन्वर्स हो गया, ठीक है, इसका उल्टा हो गया। यहाँ पर आपके पास साइड गिवन थी, आपने एंगल इक्वल प्रूव किए, यहाँ पर आपके पास एंगल इक्वल गिवन है, आपको साइड इक्वल प्रूव करनी है, एंड यू विल यूज़ एंगल एंगल साइड क्राइटेरिया लाइक दिस एंड विल प्रूव दिस थ्योरम। ठीक है, दिस इज़ ऑल्सो सिंपल थ्योरम, यू कैन सी द सोल्यूशन एंड यू विल डू अगेन कंस्ट्रक्शन, ड्रॉ बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए टू मीट बी सी एट डी इन ट्राइंगल ए बी डी एंड ट्राइंगल ए सी डी, यू हैव एंगल बी इज इक्वल्स टू एंगल सी गिवेन, ओके, एंगल बी ए डी इज इक्वल्स टू एंगल सी ए डी, दिस एंगल, ओके, दिस वन बाय कंस्ट्रक्शन, एंड ए डी इज कॉमन टू ए डी इज इक्वल्स टू ए डी कॉमन, सो यू हैव एंगल एंड एंगल एंड साइड, क्योंकि एंगल एंगल साइड में आपको पता है कि एनी टू एंगल एंड वन साइड शुड बी इक्वल, ओके, सो देयरफॉर ट्राइंगल ए बी डी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल ए सी डी, इट इम्प्लाइज ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, ओके, एंड यू कैन सी दैट ए बी इज इक्वल्स टू ए सी बाय सी पी सी डी। सो दिस इज योर थियोरम 7.3। आफ्टर दीज टू थियोरम इन दिस सेक्शन यू हैव सम एग्जाम्पल्स, यू कैन गो थ्रू द एग्जाम्पल्स, ओके, इन केस ऑफ एनी डाउट यू कैन आस्क मी इन द ग्रुप, एंड नाउ मूविंग टूवर्ड द एक्सरसाइज 7.2 विच इज़ वेरी सिंपल वन एक्सरसाइज, एंड आई विल बी एक्सप्लेनिंग द क्वेश्चंस टू यू, सम ऑफ द क्वेश्चंस आई विल बी सॉल्विंग, अदर यू विल डू योर सेल्फ एंड यू विल कंप्लीट योर वर्क। ओके, नाउ टॉकिंग अबाउट द एक्सरसाइज 7.2, In the exercise 7.2, question number 1 says, in an isosceles triangle ABC with AB is equals to AC, the bisectors of angle B and angle C intersect each other at O. Okay, it means you have a triangle ABC, which is an isosceles triangle, AB is equals to AC, B angle or C angle ke bisector intersect each other at O, join A to O, and after that show that OB is equals to OC, and सेकेंड पार्ट इज ए ओ बाइसेक्ट्स एंगल ए। ठीक है, बाइसेक्ट का मतलब होता है टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देना। सो यू कैन सी द सोल्यूशन, यू हैव दिस ट्राइंगल, आइसोसेलेस ट्राइंगल है तो ए बी इज इक्वल्स टू ए सी है, ओके, दिस बाइसेक्टर ओ बी इज द बाइसेक्टर ऑफ एंगल बी, तो ये वाला पार्ट आपके इस पार्ट के इक्वल है, एंड हेयर ओ सी इज द बाइसेक्टर ऑफ एंगल सी, तो आपका ये वाला एंगल इसके इक्वल है, मीन्स एंगल ओ सी बी इज इक्वल्स टू एंगल ओ सी ए। ओके, नाउ यू हैव रिटन द वॉट इज गिवन, यू हैव रिटन वॉट इज टू बी शोन। मूविंग टूवर्ड्स द सोल्यूशन, In triangle ABC, okay, we have to prove that OB is equals to OC. पहले हमें ये करना है कि OB is equals to OC प्रूव करना है। तो मुझे पता है कि अगर मैं ये वाला एंगल, ये दिस एंगल जो मैंने पेंसिल से अभी ड्रॉ किया, ठीक है, ये एंगल इस वाले एंगल के इक्वल प्रूव कर दूँ, मीन्स OBC इक्वल प्रूव कर दूँ OCB के, तो मैं फिर ये क्राइटेरिया थ्योरम यूज़ कर लूँगी दैट साइड्स अपोजिट टू इक्वल एंगल्स आर इक्वल, और अगर ये ओ बी सी ओ सी बी इक्वल हो गए तो ओ बी इज इक्वल्स टू ओ सी हो जाएगा, मेरा फर्स्ट पार्ट प्रूव हो जाएगा। ठीक है, नाउ सी द सोल्यूशन, इन ट्राइंगल ए बी सी, इन ट्राइंगल ए बी सी वी हैव एंगल बी इज इक्वल्स टू एंगल सी, ओके, बिकॉज ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, एंड आप यहाँ पर लिख सकते हैं दैट सिंस ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, देयरफॉर
एंगल्स ऑपोजिट टू इक्वल साइड्स आर इक्वल. ओके, सो एंगल बी इज इक्वल्स टू एंगल सी, देयरफॉर हाफ ऑफ एंगल बी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एंगल सी. ओके, तो अगर एंगल बी एंगल सी के इक्वल है तो मैंने हाफ अगर इसका किया तो वो भी इक्वल होगा, और मुझे पता है कि ओ बी और ओ सी बाइसेक्टर भी हैं. तो अगर मैं ये वन बोलूँ और ये टू बोलूँ, ये थ्री और ये फोर बोलूँ, तो मुझे पता है कि वन टू के इक्वल है, थ्री फोर के इक्वल है, ठीक है ना. सो हाफ ऑफ एंगल बी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एंगल सी, इट मीन्स एंगल ओ बी सी, ओ बी सी जो कि हाफ ऑफ बी है, ठीक है ना, ओ बी सी हाफ ऑफ बी है इज इक्वल्स टू ओ सी बी जो कि हाफ ऑफ सी है. ठीक, मैंने इसको ये लिख दिया, इसको ये लिख दिया. रीजनिंग देखिए, सिंस ओ बी एंड ओ सी आर बाइसेक्टर ऑफ एंगल बी एंड सी, देयरफॉर एंगल ओ बी सी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एंगल बी. ओके, ओ बी सी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एंगल बी एंड ओ सी बी इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ एंगल सी. आई कैन राइट. ओके, सो दिस आपकी ये एंगल इक्वल कर दिया आपने, ओ बी सी ओ सी बी के इक्वल कर दिया. सो इट एम्प्लाइज ओ बी इज इक्वल्स टू ओ सी एंड द रीजनिंग इज साइड्स अपोजिट टू इक्वल एंगल्स आर इक्वल, ठीक है ना. सो आपका फर्स्ट पार्ट प्रूव हो गया, ठीक, हेंस प्रूव्ड दैट ओ बी इज इक्वल्स टू ओ सी. फर्स्ट पार्ट में ये था आपका. नाउ सेकेंड इज ए ओ बाइसेक्ट्स एंगल ए. जब आपको ये प्रूव करना है ना कि ए ओ बाइसेक्ट्स एंगल ए, दिस एंगल ए और ये आपको ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल प्रूव करना है, इट मीन्स यू विल टेक टू ट्राइंगल्स दैट इज ए ओ बी एंड ए ओ सी. ठीक है, ये वाले दो ट्राइंगल्स जब आप लेंगे एंड उनको कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देंगे, देन बाय सी पी सी टी यू विल प्रूव दैट दिस पार्ट दिस एंगल इज इक्वल्स टू दिस एंगल. ठीक है, हमें अब ये करना है. नाउ इन ट्राइंगल ए बी ओ एंड ए सी ओ, इट मीन्स दिस इज ए बी ओ ए सी ओ. ठीक है, आपने दोनों ट्राइंगल लिए. वट यू विल सी, ए बी इज इक्वल्स टू ए सी जो कि आपका गिवन है, ओ बी इज इक्वल्स टू ओ सी आपने अभी प्रूव किया है अब ऊपर, एंड एंगल ए बी ओ इज इक्वल्स टू एंगल ए सी ओ बिकॉज ओ बी एंड ओ सी आर बाइसेक्टर ऑफ एंगल बी एंड सी रेस्पेक्टिवली, है ना. तो आपने क्या क्या किया, देखो ए बी ए सी ये वाली साइड, ये वाली साइड, ये वाली साइड के इक्वल, ठीक है, ए बी ए सी के इक्वल, एक एक साइड इक्वल हो गई. उसके बाद ओ बी ओ सी के इक्वल जो कि आपने अभी प्रूव किया, दूसरी साइड मिल गई, मतलब आपको ये वाली साइड मिल गई, ये साइड इसके इक्वल मिल गई ना, और ये वाली साइड इसके इक्वल मिल गई. ठीक, तो आप क्या चाहेंगे अब कि साइड साइड हो गई, साइड साइड हो गई, ये वाला एंगल इक्वल मिल जाए तो मैं साइड एंगल साइड लगा दूंगी. ठीक है, तो आपको आपको ये वाला एंगल भी इक्वल मिल गया बिकॉज एंगल ए बी ओ इज इक्वल्स टू एंगल ए सी ओ. वही रीजनिंग है कि एंगल बी एंगल सी के इक्वल है और ये बाइसेक्टर है, तो ये वाला पार्ट भी इक्वल हो जाएगा. ठीक है, ये दोनों एंगल्स भी इक्वल हो जाएंगे. सो देयरफॉर एंगल ए बी ट्राइंगल ए बी ओ बिकम कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल ए सी ओ बाय साइड एंगल साइड रूल. इट एम्प्लाइज ओ ए बी इज इक्वल्स टू ओ ए सी बाय सी पी सी टी. इट मीन्स ट्राइंगल इक्वल होने के बाद, ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट होने के बाद आपने ये एंगल कॉन्ग्रुएंट एंगल इक्वल शो किया, ठीक है ना. दैट इज योर एंगल ओ ए बी ओ ए सी के इक्वल हुआ. इट मीन्स दैट ओ ए इज द बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, क्योंकि दोनों ही आपके एंगल इक्वल हो गए. इट एम्प्लाइज ए ओ बाइसेक्ट्स एंगल ए. ओके, सो दिस इज द प्रूफ. नाउ मूविंग टुवर्ड्स द क्वेश्चन नंबर टू. क्वेश्चन नंबर टू इज इन ट्राइंगल ए बी सी, ए डी इज द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ बी सी. यू कैन सी द फिगर. ओके, एंड शो दैट ट्राइंगल ए बी सी इज एन आइसोसेलस ट्राइंगल इन विच ए बी इज इक्वल्स टू ए सी. सो इट इज गिवन दैट ए डी इज द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ बी सी. इट मीन्स ये आपका 90 डिग्री है. परपेंडिकुलर मीन्स 90 डिग्री पर, 90 डिग्री एंगल फॉर्म कर रही है, और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मीन्स टू इक्वल पार्ट्स में भी डिवाइड कर रही है. इट मीन्स बी डी इज इक्वल्स टू डी सी हो रहा है और आपके ये वाले एंगल्स जो हैं 90 डिग्री हैं. ठीक है, एंड ए डी इज द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ बी सी. शो दैट ट्राइंगल ए बी सी इज एन आइसोसेलस ट्राइंगल इन विच ए बी इज इक्वल्स टू ए सी. तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हैं कि आपको ना बी डी डी सी के इक्वल दिख रही है, एंगल ए डी बी
ए डी सी के इक्वल दिख रहा है, इट मीन्स एक एक साइड एक एक एंगल आपको मिल चुका है। ए डी इज इक्वल्स टू ए डी कॉमन है आपकी, तो साइड साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्राइंगल इक्वल प्रूव हो गए और दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए, तो आपका ए बी इज इक्वल्स टू ए सी आ गया, एज सिंपल एज दैट। सो दिस इज द सॉल्यूशन यू विल डू बाय योरसेल्फ। ओके, मैंने आपको एक्सप्लेन भी कर दिया, तो आपके पास गिवन है कि ए डी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो मतलब आपका ये 90 डिग्री है, बी डी इज इक्वल्स टू डी सी है, ठीक है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, इट मीन्स बी डी इज इक्वल्स टू डी सी, एंड टू प्रूव ट्राइंगल ए बी सी इज एन आइसोसेलेस ट्राइंगल दैट इज ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, तो आप क्या करेंगे, आप स्टार्ट करेंगे इसी तरीके से दैट इन ट्राइंगल ए डी बी एंड ट्राइंगल ए डी सी, ठीक है, और फिर आप ये वाला पार्ट इसके इक्वल रीजनिंग देंगे, एंगल्स इक्वल बताएंगे, ए डी इक्वल्स टू ए डी कॉमन बताएंगे, एंड देन यू विल प्रूव लाइक अदर क्वेश्चंस। ओके, सो दिस सॉल्यूशन यू विल बी डूइंग बाय योरसेल्फ। नाउ क्वेश्चन नंबर 3, योर क्वेश्चन नंबर 3 इज अगेन द क्वेश्चन नंबर, एक्चुअली क्वेश्चन नंबर क्लास 9, क्वेश्चन नंबर 3, 4 एंड 5, ऑल द 3 क्वेश्चंस यू विल बी डूइंग योर सेल्फ, मतलब आप ये एक्सरसाइज कंप्लीट करने वाले हैं खुद, क्योंकि बहुत ही सिंपल एक्सरसाइज है एंड आप सॉल्यूशंस कंप्लीट करेंगे, मुझे सेंड करेंगे, आई विल चेक, आई विल वेरीफाई दैट। ओके, सो अंडरस्टैंड केयरफुली। In the question number 3, triangle ABC is an isosceles triangle in which altitudes BE and CF are drawn to equal sides AC and AB. Okay, आपके पास ये दोनों equal given हैं, sides equal given हैं, show that these altitudes are equal. तो आपको बताना है कि CF BE के equal है. So, I am just writing down some of the part for you. So in the question number 3, the solution, you can see that the triangle is given ABC and these are the altitudes CF and BE. Okay, so given triangle ABC is isosceles triangle, then therefore you have this AB is equals to AC. Okay, and to show that CF is equals to BE, तो आपको ये एल्टीट्यूड शो करने हैं, तो मैं इस फिगर में थोड़ा सा पेन यूज़ कर रही हूँ, ठीक है, आप समझ लेना, आप इसको कंप्लीट करेंगे सॉल्यूशन को खुद ही, बहुत ही सिंपल है, बस आप कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स की नेमिंग का ध्यान रखेंगे अगर आप ये ट्रायंगल कंसीडर करें, ये वाला, ठीक है, मैंने हाईलाइट कर दिया थोड़ा सा, तो अगर आप ये ट्रायंगल कंसीडर करेंगे तो यहाँ पर ए बी, मतलब आपने ट्रायंगल ले लिया ए बी ई, तो उसमें आप देखेंगे कि ए बी आपका ये है, ठीक है, ये वाला एंगल आपका 90 डिग्री है और ये आपका एंगल ए है। ओके, तो आपके पास एंगल एंगल और एक साइड है, ठीक है, लाइकवाइज ये वाला ट्रायंगल कंसीडर कीजिए, आपका ए एफ सी, ठीक, ये वाला ट्रायंगल कंसीडर करने के बाद देखिए ये वाला एंगल आपके पास 90 डिग्री है, ये आपके पास ए सी साइड है और ये आपके पास अगेन एंगल ए है, ठीक है, तो एंगल ए कॉमन, मतलब आपके पास क्या हो जाएगा, एंगल ए इज इक्वल्स टू एंगल ए कॉमन, आपका ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, ठीक है, गिवन बिकॉज आइसोसेलेस ट्रायंगल है, आप रीजनिंग लिखेंगे, सॉल्यूशन को कंप्लीट करेंगे, एंड योर एंगल ए ई बी इज इक्वल्स टू एंगल आपका ए एफ सी, 90 डिग्री हैं दोनों, ठीक है, राइट एंगल्स हैं, तो इस वजह से आपका क्या हो जाएगा, ट्राइंगल ए बी सी बिकम ए बी ई बिकम कॉन्ग्रुएंट टू ए सी एफ। ओके, सो यू कैन सी हेयर दैट यू हैव, आप नेमिंग में देख लीजिए, अब ए बी ए सी के इक्वल था तो मैंने वैसे ही लिखा, आपका जो एंगल था दिस ए ई बी, ठीक है, एंड ए एफ सी, तो आप देख सकते हैं ई वाली प्लेस पर आपका एफ आ रहा है, मीन्स ई आपका एफ के इक्वल हो रहा है, एंड एंगल ए इज इक्वल्स टू एंगल ए, ठीक है, तो मेरा ये नेमिंग बिल्कुल करेक्ट है, एंड दिस इज बाय एंगल एंगल साइड आपका ये इक्वल हो जाएगा, आप इसको प्रॉपरली सॉल्यूशन लिखेंगे, ठीक है, आई हैव डन अ रफ फॉर यू, एंड देयर फोर इट इम्प्लाइज योर बी ई सी एफ आपको प्रूव करना था ना, बी ई, ओके, तो बी ई
इज इक्वल्स टू आपका सी एफ आ जाएगा बाय सी पी सी टी. ओके, सो दिस इज वेरी सिंपल सोल्यूशन, यू कैन डू बाय योर सेल्फ. सो आई वॉन्ट दैट यू शुड डू इट. एंड द क्वेश्चन नंबर 4 इज बेसिकली जस्ट द रिवर्स, और यू कैन से जस्ट सिमिलर टू द क्वेश्चन नंबर 3. ट्रायंगल ए बी सी इज अ ट्राइंगल इन विच एल्टीट्यूड बी ई एंड सी एफ टू साइड्स ए सी एंड ए बी आर इक्वल. ओके, इट मीन्स आपके जो एल्टीट्यूड्स हैं ना वो इक्वल गिवन है. पहले वाले में आपने एल्टीट्यूड इक्वल शो किए थे, यहाँ पर एल्टीट्यूड इक्वल गिवन है. सेम फिगर सेम क्वेश्चन है, बिल्कुल बी ई सी एफ के इक्वल गिवन है. आपको शो करना है कि ए बी ई इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्रायंगल ए सी एफ, दिस ए बी ई ए सी एफ के कॉन्ग्रुएंट है. तो आप वैसे ही कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया चेक करेंगे कि कौन सा इसमें लगेगा और प्रूव करेंगे. ठीक है, आपके पास एक 90 डिग्री मिल जाएगा, आपके पास एक कॉमन एंगल मिल जाएगा और आपको एल्टीट्यूड गिवन है. दोबारा से एंगल एंगल साइड ही लगेगा. ओके, नाउ मूविंग टुवर्ड द क्वेश्चन नंबर 5 विच इज़ अगेन अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. सो दैट्स वाई दीज आर वेरी सिंपल क्वेश्चन, सो आई एक्सपेक्ट दैट यू डू द सोल्यूशन बाई योर सेल्फ. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 5 इज ए बी सी एंड डी बी सी. ABC this DBC these are two isosceles triangle on the same base BC. okay, two isosceles triangle hai to aapka AB AC ke equal hai, given hai, hai na, and BD is equals to DC hai. show that angle ABD, ye wala angle show karna hai ki iske equal hai. so simple hai, pehle to construction kar lenge, join AD, construction isme yahi hai ki join AD. okay, and after that you can see that AB is equals to AC. okay, बी डी इज इक्वल्स टू डी सी, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रैंगल है, ट्रैंगल बी डी सी. तो आप रीजनिंग देंगे ब्रैकेट में, साइड साइड हो गई आपके पास. एंड दिस बी सी इज कॉमन इन ट्रैंगल ए बी सी एंड बी डी सी. तो ये दोनों में कॉमन है, सॉरी बी सी नहीं, ए डी को कंसिडर करेंगे आप, क्योंकि आपको ना क्या करना है, ये वाला ट्रैंगल प्रूव करना है, ये वाला ट्रैंगल प्रूव करना है कंस्ट्रक्शन करने के बाद इसके कॉन्ग्रुएंट. ठीक है, तो आप ए डी को कंसिडर करेंगे, योर ए डी इज equals to AD common, and therefore you have side is a congruency criteria. okay, क्योंकि तीनों side equal हैं तो obviously चीज़ है कि दोनों ही triangle congruent हो जाएंगे. so by side these two triangle ABD and ACD become congruent, and therefore angle B is equals to angle C by CPCT, or you can say that angle ABD is equals to angle ACD by CPCT. okay, this is again a simple question, question number 5. now moving towards the question number 6, it says triangle ABC is an isosceles triangle in which AB is equals to AC. okay, isosceles hai to aapki two sides equal ho gayi. side this figure 7.34 is for question number 6. okay, side BA is produced to D. बी ए को प्रोड्यूस किया डी, मीन्स ए बी आपका ए सी के इक्वल है, दिस ए बी सी इज आइसोसेलेस. ओके, बी ए इज प्रोड्यूस्ड टू डी सच दैट ए डी इज इक्वल्स टू ए बी. तो ए डी ए बी के इक्वल हो रहा है, तो मतलब ए डी ए सी के भी इक्वल है. ओके ना, क्योंकि ए बी ए सी के इक्वल था, ए डी ए बी के इक्वल हो गया, तो ए सी ए डी के भी इक्वल हो गया. सो दिस इज गिवन, देन दे आर सेइंग दैट शो दैट दिस बी सी डी इज राइट एंगल, मतलब ये वाला एंगल मुझे राइट एंगल शो करना है. ठीक है, तो मेरा टारगेट क्या है कि किसी तरीके से मुझे एंगल ए सी बी प्लस एंगल ए सी डी इज इक्वल्स टू 90 डिग्री मिल जाए, है ना. इन दो एंगल्स से मिलकर ये बी सी डी बन रहा है, तो मुझे इन दोनों एंगल का सम मैं 90 डिग्री अचीव करूँगी, तो मेरा प्रूफ कंप्लीट हो जाएगा. ओके, नाउ moving towards the solution of question number 6. here it is, you have given AB is equals to AC and AD is equals to AB. okay, this is your given to prove angle BCD, means this angle. okay, you want to prove that this is 90 degree. ये आपको टू प्रूव है. ठीक, नाउ प्रूव क्या है, कंसिडर ट्राइंगल ए बी सी. ट्राइंगल ए बी सी आपने कंसिडर किया, ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, दिस ए बी इज इक्वल्स टू ए सी. ओके, इट इम्प्लाइज ए सी बी इज इक्वल्स टू ए बी सी, एंगल्स अपोजिट टू इक्वल साइड्स. ठीक है, मतलब ये वाला एंगल
ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपका इक्वल हो गया। मैं रेड पेन यूज़ कर लेती हूँ उन चीज़ों के लिए जो मैं रिजल्ट की हेल्प से इक्वल ले रही हूँ, ठीक है ना। तो ये इक्वल हो गए दोनों। देन इन ट्राइंगल ए सी डी, अब ये वाला ट्राइंगल ले लीजिए, यू हैव ए डी इज इक्वल्स टू ए बी, ठीक। ए डी इज इक्वल्स टू ए बी, इट मीन्स ए डी इज इक्वल्स टू ए बी एंड एंड ए डी आपका ए बी के इक्वल था एंड ए बी इज इक्वल्स टू ए सी था। तो यहाँ से आपका इम्प्लीकेशन ये हो गया कि ए डी ए सी के इक्वल हो गया, ठीक है ना भाई। ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल हो गई, तो ये साइड इक्वल होने की वजह से मुझे क्या मिला, ट्राइंगल एंगल ए डी सी, ये वाला एंगल ए डी सी इक्वल मिल गया मुझे इस वाले एंगल के ए सी डी के, ठीक है। ए डी सी इज इक्वल्स टू ए सी डी, एंगल्स अपोजिट टू इक्वल साइड। तो मुझे ये इक्वल मिलने के बाद व्हाट आई हैव नाउ इन ट्राइंगल ए बी सी, में देखिए आप ए बी सी में एंगल सी ए बी, ये वाला एंगल ओके मीन्स ये वाला एंगल आपका, देन एंगल ए बी ए सी बी, देन एंगल ए बी सी मीन्स एंगल सम प्रॉपर्टी लगाई मैंने इस वाले ट्राइंगल में, इस वाले ट्राइंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाई, ये सब एंगल्स लिखे, आई गेट इक्वल्स टू 180 डिग्री ओके। इट मीन्स एंगल सी ए बी प्लस टू ट्वाइस ऑफ ए सी बी, क्योंकि मैं मेरे ये वाले दोनों एंगल इक्वल है ना, ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, तो मैंने इसलिए इसको लिख लिया। मतलब यहाँ पर आपका सिंस आपका एंगल ए सी बी इज इक्वल्स टू है एंगल ए बी सी के, आप जानते हैं ये, ठीक है, बिकॉज ए बी ए सी के इक्वल है, तो आपने इसको ट्वाइस ऑफ ए सी बी लिख लिया, क्योंकि मेरा टारगेट मैंने ए सी बी के ट्वाइस ही इसलिए लिखा क्योंकि मुझे ये वाले एंगल को फाइंड करना है, ये वाले एंगल को अचीव करना है। सो आई विल हैव एंगल सी ए बी इज इक्वल्स टू 180 डिग्री माइनस ट्वाइस ऑफ ए सी बी विच आई पुट एज इक्वेशन वन। सिमिलरली इन ट्राइंगल ए डी सी, ए डी सी में भी मैं ऐसे ही करूँगी, एंगल सम प्रॉपर्टी बिल्कुल सेम इसी तरीके से यूज़ करूँगी, तो मुझे मिलेगा रिजल्ट एंगल सी ए डी इज इक्वल्स टू 180 डिग्री माइनस ट्वाइस ऑफ एंगल ए सी डी, ए सी डी अगेन क्योंकि मुझे ये एंगल चाहिए। नाउ एडिंग वन एंड टू, एडिंग वन एंड टू, एंगल सी ए बी प्लस सी ए डी इज इक्वल्स टू 360 डिग्री माइनस ट्वाइस ऑफ ए सी बी माइनस ट्वाइस ऑफ ए सी डी। आप ऐड करेंगे, नोट्स लिखेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। ट्वाइस ऑफ ए सी बी प्लस ए सी डी इज इक्वल्स टू 360 डिग्री माइनस 180 डिग्री, इट मीन्स ट्वाइस ऑफ ए सी बी प्लस ए सी डी इज इक्वल्स टू 180 डिग्री, जो कि आपका ए सी बी एंड ए सी डी, ए सी बी एंड ए सी डी, ये वाला एंगल आपका चल रहा है, ठीक है ना। ये आपका इज इक्वल्स टू 180 डिग्री आ गया और आपने टू को आप डिनोमिनेटर में ले गए, देन यू गेट ए सी बी प्लस ए सी डी इज इक्वल्स टू 90 डिग्री, देयरफॉर बी सी डी इज अ राइट एंगल ओके। सो सिक्स द प्रूफ ऑफ क्वेश्चन नंबर सिक्स यू माइट फील सम लेंथी बट इट इज़ वेरी सिंपल ओके, जस्ट गो थ्रू इट अगेन। नाउ क्वेश्चन नंबर सेवन, ट्राइंगल ए बी सी, इट सेज ट्राइंगल ए बी सी इज अ राइट एंगल ट्राइंगल इन विच एंगल ए इज इक्वल्स टू 90 डिग्री। उन्होंने बोला है कि ए बी सी एक राइट एंगल ट्राइंगल है जिसमें आपका एंगल ए 90 डिग्री है ओके, एंड ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, ये क्वेश्चन नंबर सेवन की फिगर है ठीक है। ए बी इज इक्वल्स टू ए सी गिवन है ओके, दे आर सेइंग फाइंड एंगल बी एंड सी। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे ना, बहुत ही सिंपल सोल्यूशन है इसका, मैं चाहती थी आप खुद करें बट आई एम राइटिंग फॉर यू ओके। वट यू हैव सिंस ए बी इज इक्वल्स टू, दिस ए बी इज इक्वल्स टू ए सी, इट इम्प्लाइज एंगल बी इज इक्वल्स टू एंगल सी इज इक्वल्स टू एक्स, आपने लेट कर लिया ठीक है। ये इसलिए हुआ क्योंकि दिस इज एंगल्स अपोजिट टू इक्वल साइड ओके, एंगल अपोजिट टू इक्वल साइड्स। नाउ इन ट्राइंगल ए बी सी में आप देख सकते हैं दैट एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी इज इक्वल्स टू 180 डिग्री, दिस इज योर एंगल सम प्रॉपर्टी ओके। सो यू हैव 90 डिग्री प्लस एक्स इज इक्वल्स टू 180 डिग्री, देन 2x इज इक्वल्स टू 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री ओके ना, देन 2x इज इक्वल्स टू योर 90 डिग्री, इट इम्प्लाइज x इज इक्वल्स टू 45 डिग्री ओके। सो इट इम्प्लाइज एंगल b इज इक्वल्स टू एंगल c इज इक्वल्स टू 45 डिग्री, जस्ट वेरी सिंपल सोल्यूशन ओके। नाउ क्वेश्चन नंबर 8 सेज शो दैट द एंगल्स ऑफ एन इक्विलेटरल ट्राइंगल आर 60 डिग्री ईच, अगेन बहुत ही सिंपल है, आपको
ट्रायंगल के तीनों एंगल्स बताने हैं दैट इक्विलेटरल ट्रायंगल के 60 डिग्री होते हैं. तो आप देख सकते हैं लेट ट्रायंगल एबीसी इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. ए बी इज इक्वल्स टू बी सी इज इक्वल्स टू ए सी. देन बाय एंगल सम प्रॉपर्टी देन मेकिंग द कैलकुलेशन एंड यू हैव एंगल ए इज इक्वल्स टू एंगल बी इज इक्वल्स टू एंगल सी इज इक्वल्स टू 60 डिग्री. सो हैंस प्रूव्ड. ओके सो दिस इज योर एक्सरसाइज 7.2 डन. द क्वेश्चंस दैट आई हैव टोल्ड यू टू डू योर सेल्फ प्लीज कंप्लीट दैट. कंप्लीट योर वर्क. सबमिट योर वर्क. एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियोज़. फॉर लाइकिंग द वीडियोज़ एंड सब्सक्राइबिंग द चैनल. एंड प्लीज़ डू शेयर इट मोर. एंड दिस इज़ ऑल फॉर टुडेज वीडियो. इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अदर कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरियाज फॉर द ट्राइंगल्स. एंड टिल देन स्टे हैप्पी एंड स्टे सेफ एट होम. थैंक यू क्लास.